हे व्हाट्स अप गाइस वाचिंग द डिफेंस फोर्स और आज हम बात करने वाले हैं कैट सिस्टम्स के बारे में। यानी कि आज हम उन सभी सिस्टम्स के बारे में जानेंगे जो कि कैट्स ने शो किए हुए हैं यलहंका एयरफोर्स स्टेशन पे इस बार एरो इंडिया 2021 में। तो सबसे पहले बात करेंगे कि कैट सिस्टम है क्या। तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यानी कि HAL ने प्राइवेट स्टार्टअप पार्टनर के साथ मिलकर जो कि न्यूस्पेस है उनके साथ मिलकर कॉम्बैक्ट एयर टीमिंग सिस्टम बनाया और इस जो कॉम्बैक्ट एयर टीमिंग सिस्टम है इन्होंने मिलकर कुछ वेपन्स बनाए हैं जिसका नाम है कैट्स वॉरियर, कैट्स LCA मैक्स, कैट्स हंटर, कैट्स अल्फा और कैट्स इन्फिनिटी। तो ये जो सारे सिस्टम्स हैं ये आने वाले समय में किसी भी जंग का रुख मोड़ने में पूरी तरीके से सक्षम होने वाले हैं और एयरफोर्स की कैपेबिलिटी को कहीं ज़्यादा बढ़ा देंगे। सबसे पहले बात करेंगे लॉयल विंगमैन ड्रोन के बारे में यानी कि कैट्स का वॉरियर। तो यहाँ पे जो वॉरियर होने वाला है इसका जो पहला मॉडल था वो एरो इंडिया 2019 में शो किया गया था, लेकिन वो छोटा मॉडल था। लेकिन यहाँ पर फुल स्केल मॉकटअप डिज़ाइन दिखाया गया है यानी कि ये कंप्लीट रेडी है। यहाँ पे इंजन अभी नहीं लगाए गए हैं लेकिन बहुत ही जल्द इसको तैयार किया जाएगा। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि सबसे पहले इसको जैगुआर मैक्स, साथ ही साथ जो ट्रेनर एयरक्राफ्ट होते हैं उनके साथ, तेजस के साथ और साथ ही साथ एट द एंड जो लास्ट में Su-30 MKI के साथ यहाँ पे इंटीग्रेट किया जाएगा। क्योंकि अभी हमारे पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स नहीं है रफाल और सुखोई की, लेकिन हमारे पास तेजस की राइट्स हैं और साथ ही साथ जो ट्रेनर्स जो HAL बनाती है उनके राइट्स हैं। तो सबसे पहले इन्हें इस पर इंटीग्रेट किया जाएगा और उसके बाद इनसे टेस्ट किया जाएगा। और जब हमें परमिशंस मिल जाएंगी इस सॉफ्टवेयर्स के बारे में कि जिस तरीके के सॉफ्टवेयर्स जो चेंजेस किए जाने हैं Su-30 MKI और रफाल में, उसके बाद इन्हें रफाल और सुखोई के साथ भी ऑपरेट किया जाएगा। यहाँ पे बात करेंगे स्ट्रक्चरल फीचर्स के बारे में। तो इसमें 2 इंजन लगने वाले हैं, साथ ही साथ इसमें सर्पेंटाइन इनटेक दिया गया है यानी कि इसका जो इनटेक है वो सर्पेंटाइन है जो इसकी स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक्स को बढ़ाने वाला है। साथ ही साथ अगर आप इस ड्रोन की जो फ्रंटल पार्ट को देखोगे ये बोइंग का जो विंगमैन है बिल्कुल उसकी तरह दिखता है। तो यानी कि इसकी जो डिज़ाइन है उसमें ज़्यादा चेंजेस नहीं है, ये काफ़ी ज़्यादा स्टेल्थ होने वाला है। इसमें इंटरनल वेपन बेस दिए गए हैं यानी कि इसके नीचे और दोनों साइड में वेपन बेस दिए गए हैं जहाँ पे ये DRDO का 100 यानी कि एंटी एयरफील्ड वेपन, साथ ही साथ जो एयर टू एयर मिसाइल है और एयर टू बॉम्ब्स जो हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे कैरी करने वाला है। साथ ही साथ ऐसा कहा गया है कि इसके जो विंग्स है विंग्स पे NGCCM जो मिसाइल है वो भी यहाँ पे लगाई जाएगी। यानी कि जैसे कि यूनाइटेड स्टेट्स के पास जो उनके पास XQ-58 वेलकरी है बिल्कुल उसी की तरफ यहाँ पे जो विंग्स पे एयर टू एयर मिसाइल लगाई जाएगी जो कि इसकी कैपेबिलिटी को कहीं ज़्यादा बढ़ाएगी। और साथ ही साथ ये बिल्कुल एक फाइटर जेट की तरह हो जाएगा जो कि एयर टू एयर, एयर टू ग्राउंड और एंटी शिप्स मिशंस करने में भी पूरी तरीके से सक्षम होने वाला है। साथ ही साथ इसके कॉम्बैक्ट रेडियस के बारे में बात की गई है जो कि 400 है। और साथ ही साथ यहाँ पे लॉन्ग रेंज मिशंस के लिए इसमें ये कहा गया है कि ड्रोन्स जो एयरक्राफ्ट के साथ जाएंगे वो आगे जाने के बाद जब इनके पास वो एनर्जी नहीं रहेगी कि वापस लौट सकें तो ये डेफिनेटली इनके पास खुद का भी पेलोड होगा और ये जाकर खुद को क्रैश कर जाएंगे उस टारगेट के ऊपर जो कि वैल्यूएबल टारगेट होगा, जिससे कि जो डिस्ट्रक्शन है वो काफ़ी बड़ा होने वाला है। साथ ही साथ ऐसा कहा गया है कि इस साल के अंत तक या फिर अगले साल के शुरुआत तक इसके कुछ मॉडल्स बना के तैयार कर लिए जाएंगे जो कि 3 से 4 मीटर्स के होंगे और साथ बाद में 9 मीटर्स तक का जो डिज़ाइन है यानी कि जो इसका सबसे बड़ा साइज़ है वो भी यहाँ पे बना के तैयार कर लिया जाएगा। यानी कि कई सारे साइज़ में आने वाले हैं ये। और साथ ही साथ आप ये कहोगे कि ये सारे ही जितने भी एयरक्राफ्ट्स होने वाले हैं सभी के साथ कॉम्पैटिबल होंगे, यानी कि जितने भी इन्वेंट्री में एयरक्राफ्ट्स हैं इंडियन एयरफोर्स के सबके साथ ये यूज़ किए जा सकते हैं। वहीं पे बात करेंगे कैट्स हंटर के बारे में। यानी कि जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे यहाँ पे 2 सिस्टम्स हैं कैट्स हंटर के नाम से। दोनों ही सिस्टम्स काफ़ी सिमिलर हैं, दोनों में ही 250 किलोग्राम्स का पेलोड लगा हुआ है और ये दोनों ही सिस्टम 200 से 300 किलोमीटर जो एयरक्राफ्ट है यानी कि जो मदरशिप है वहाँ से लॉन्च करके आगे जा सकते हैं। ये दोनों ही सिस्टम्स ड्रोन्स हैं। जो पहला सिस्टम जो है यानी कि जिसके आगे आप ब्लैक कलर देख पा रहे होगे वो एक इलेक्ट्रो ऑप्टिकल सेंसर कैरी करने वाला होगा यानी कि उसमें IRST सेंसर लगा होगा। और जो दूसरा जो सिस्टम है वो एक AESA सेंसर के साथ होगा यानी कि AESA रेडार के साथ होने वाला है। तो आप समझ सकते हो कि जिससे कि सिचुएशनल अवेयरनेस है LCA की यानी कि तेजस की या फिर Su-30 MKI की या फिर जिस एयरक्राफ्ट पे लगेंगे उसकी कितनी ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अगर ज़रूरत पड़ी तो ये जो सिस्टम्स होंगे ये अब खुद को ही यानी कि एज अ सुसाइड ड्रोन भी ये बन सकते हैं, यानी कि कामाकाजी ड्रोन की तरह भी ये काम कर सकते हैं क्योंकि इनके अंदर एक्सप्लोसिव भरा होने वाला है। साथ ही साथ ये जो सिस्टम्स होने वाले हैं ये इस साल के अंत तक टेस्ट किए जा सकते हैं। यहाँ पे जो ग्रुप कैप्टन हर्षवर्धन ठाकुर हैं जो कि HAL के टेस्ट पायलट हैं, इन्होंने कहा है कि ये जो सिस्टम होगा ये सिंगल मिशन मल्टी वेरिएंट ड्रोन की तरह काम किया जाएगा। इसके सेंसर्स को हम चेंज कर सकते हैं मिशंस के अकॉर्डिंग। अब हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट सिस्टम के बारे में जो कि कैट्स अल्फा होने वाला है या फिर आप कह सकते हो कैट्स AlFA-S। ये जो स्वॉर्म ड्रोन्स का पैकेट है, जैसे कि आप मिसाइल्स को देख पा रहे होगे, एक बड़ी सी मिसाइल है जिसके अंदर 4 जो स्वॉर्म ड्रोन्स हैं वो लगाए गए हैं। ये जो मिसाइल है ये जो एयरक्राफ्ट से निकलने के बाद खुद को 100 किलोमीटर तक पहुंचा सकती है, यानी कि 100 किलोमीटर दूर तक ये चली जाएगी और उसके बाद यहाँ से जो पैकेट है पैकेट में से स्वॉर्म ड्रोन्स निकल जाएंगे और
ये जो स्वॉर्म ड्रोन्स होंगे ये इनकी अपनी खुद की रेंज होगी 150 किलोमीटर। उसके बाद जो स्वॉर्म ड्रोन्स होंगे वो अपने अपने अलग अलग टारगेट्स पे जाकर हिट करने में सक्षम होने वाले हैं, यानी कि फुली ऑटोनोमस तरीके से फ्लाई करने वाले हैं। और अगर चाहें तो हमारे जो सेकंड पायलट होंगे जो कि LCA मैक्स में बैठे होंगे वो इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं, या फिर जो भी सेकंड पायलट जिस भी एयरक्राफ्ट में बैठा होगा जिससे इसे कंट्रोल किया सकता है वो इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट सिस्टम के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से ये जो सारे सिस्टम्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी से काम कर सकेंगे। कैट्स इन्फिनिटी हाई एल्टीट्यूड प्सेडो सैटेलाइट, ये जो होने वाला है यानी कि ये जो सैटेलाइट होने वाला है ये 90 डेज तक का एंड्योरेंस रखने वाला है। साथ ही साथ 70,000 फीट तक की ऊंचाई पे उड़ने वाला होगा, यानी कि नीचे से कोई भी एयर डिफेंस सिस्टम इसको हिट करने के काबिल नहीं है। ये जो ड्रोन वॉरफेयर होने वाला है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये जितने भी सिस्टम्स हैं, कैट्स वॉरियर हो गए, कैट्स इन्फिनिटी हो गए, ये सारे जो सिस्टम्स हैं जिस तरीके से काम कर रहे होंगे इन सभी सिस्टम्स को कम्युनिकेट करने के लिए, यानी कि जो मदरशिप से कम्युनिकेट करने के लिए इस जो कैट्स इन्फिनिटी है इसका यूज़ किया जाएगा। यानी कि ये जिस हाइट पे रहेंगे उस हाइट से ईजी कम्युनिकेशन हो सकेगा इन सारे सिस्टम्स के साथ, तो ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल टारगेट्स को भी हिट करने में सक्षम होंगे। और ये जो ड्रोन है इसकी जो क्षमता है ये 90 डेज़ की होने वाली है। साथ ही ये अपने साथ जो अलग अलग जो सेंसर्स हैं वो भी यहाँ पे कैरी करने में सक्षम होने वाला है। वहीं पे आखिरी में बात कर लेते हैं LCA मैक्स के बारे में, जो कि कैट्स का मैक्स होने वाला है। ये बिल्कुल तेजस की तरह होने वाला है, यानी कि तेजस का लिफ्ट एयरक्राफ्ट होने वाला है। साथ ही साथ इस सिस्टम में दोनों ही पायलट्स के पास एक बड़ी स्क्रीन होने वाली है, सिक्योर डेटा लिंक होने वाला है सारे सिस्टम से कम्युनिकेट करने के लिए, या फिर वो इन्फिनिटी हो या फिर वॉरियर। और उसके साथ साथ ये जो एयरक्राफ्ट होने वाले हैं इनके जो एंड्योरेंस है ये काफ़ी ज़्यादा हाई होने वाली है, यानी कि इसमें जो फ्यूल है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अंत तक वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।